हाय, मैं सैम हूँ। आज मैं अपनी रैम अपडेट करने वाला हूँ गाइस 4 जीबी की। हाँ गाइस, देखिए मैं अब अपडेट करते हुए आपको मैं लैपटॉप खोल चुका हूँ और ये मेरी पहले से 4 जीबी की रैम लगी हुई है, जिसको मैं आई थिंक ये HP का ही किसी कंपनी का लगा हुआ है, सब कंपनी का। सो आगे मैं 4 जीबी का रैम अपडेट करने वाला हूँ। क्रूडशल का मंगाया मैंने, अमेज़ॉन से मंगाया हूँ, 1200 रुपये पड़ी है। देखिए इस तरह से कुछ खुल जाता है हमारा। देखिए यहाँ पे मैं चार्ज ही अपना जो पैसों का मैं वो लगा रहा हूँ। स्लॉट दिया हुआ है इसका, मैं लगा रहा हूँ। और मेरी फंक्शन काफ़ी अच्छी तरीके से, मुझे ज़रूरत था क्योंकि मैं अभी पढ़ाई कर रहा हूँ तो मुझे असाइनमेंट प्रोजेक्ट्स करना होता है, तो इसलिए मुझे चार्ज ही चाहिए था। बहुत अटक रहा था, बहुत लैग भी कर रहा था। और देखिए उसके बगल में, ऊपर में, बैटरी के बगल में एक स्लॉट दिया हुआ है SSD की, जो कि मैं आगे चल के फ्यूचर में अपडेट करूँगा। उसके भी आप लोग बोलोगे तो मैं वीडियो बनाऊँगा। मैं 256 जीबी कैसे अपडेट करने वाला, क्योंकि उसमें भाई HDD दिया हुआ है 1 TB की, इसलिए मैं 256 जीबी के लगाऊंगा। उससे मेरा बूटिंग टाइम काफ़ी हद तक कम जाएगा। थैंक यू गाइस, लव यू, शेयर दिस वीडियो।